दोस्तों आज हमारे पास आया है सैमसंग J2 Pro और इसमें प्रॉब्लम है कि इसमें चार्जिंग नहीं हो रहा है फ़ोन, तो इसकी पिन में प्रॉब्लम है। तो आज हम इसकी पिन चेंज करेंगे। इसकी बैटरी को डिसेंबल करते हैं पहले। इसके लिए हमें फ़ोन को अच्छे से खोलना पड़ेगा। ये इसका डिस्प्ले का कनेक्टर है जो ये लगा हुआ है, इसकी कैप है। इसको हम डिस्कनेक्ट करेंगे पहले। अब इसके नट बोल्ट खोलेंगे। हम इसकी सिम ट्रे को निकालेंगे आराम से। देखिए कितने प्यार से निकल रही है, कोई जोर लगाने की ज़रूरत नहीं है इसमें। बहुत प्यार से निकाल दी हमने और यहाँ पे रख दी। और इसका एक सारा सामान एक तरफ रखेंगे, इसकी कैप और इसका स्क्रू। इसको एक जगह आराम से रख देंगे। अब इसको खोलेंगे हम बड़े प्यार से। इसको हम थोड़ा सा हीट करेंगे हल्का सा, फिर खोलेंगे इसको आराम से। थोड़ा इसको गर्म कर लेते हैं दोस्तों। और ये है 62 टेम्परेचर 63। इसको हम 100 में खोलेंगे, 100 में। थोड़ा सा गर्म हो जाएगा तो आराम से इसकी बॉडी निकल जाएगी साइड की, बैक साइड की। दोस्तों ये सैमसंग J2 Pro है और इसकी आज हम चार्जिंग पिन ठीक करेंगे। ठीक करने का मतलब चेंज करेंगे। जितने भी सैमसंग के फ़ोन है ये आपको पता है साइड से खुलते हैं। इसकी साइड थोड़ी थोड़ी अगर गर्म हो जाएगी तो आराम से छूट जाएगा। तो क्योंकि ये काम बहुत ही आराम का काम है, जल्दबाजी ना करें इस फ़ोन में। जल्दबाजी में आपका डिस्प्ले जा सकता है, इसलिए बड़े आराम से करना ये सेट। सैमसंग के जितने भी मोबाइल हैं J2, J7, J2 6, J4 ये सभी आराम से खुलते हैं, आराम से निकालने पड़ते हैं ताकि इनकी डिस्प्ले ना जाए। डिस्प्ले का बहुत ध्यान रखना पड़ता है। तो इन सेटों में जल्दबाजी ना करें। दोस्तों अब हम इसको खोलने जा रहे हैं, तो मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। आराम से खोलना, बिल्कुल आराम से, जोर नहीं लगाना। और यहाँ एक लॉक होता है, इसको लॉक खोलना पड़ेगा ऐसे आराम से। ये खुल गया, अभी बिल्कुल प्यार से खुल जाएगा। जब ये गर्म होता है तो आराम से खुल जाता है फिर ये फ़ोन, फिर जोर लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। ये देखिए खुल गया, ये खुल गया आराम से। और ऊपर की तरफ खोलना है इसको, नीचे की तरफ नहीं खोलना है। ऊपर से खोलो चाहे नीचे से खोलो, दोनों साइड से जैसे मर्जी खोलो, पर खुल जाएगा। इसके कनेक्टर निकालो पहले, ये वाले कैमरे का।
ये हेडफोन का बड़े प्यार से खोलना ये बोर्ड। बहुत ही प्यार से ये खुल गया पूरा। अब हम इसका जैक कर लेंगे। ये देखिए पहले तो हम इसकी माइक को ढक लेंगे। माइक ढकना पड़ता है क्योंकि माइक में हीट लगी तो माइक ख़राब हो जाएगा। ये देखिए माइक को हमने ढक लिया है। तो हम इसको निकालेंगे। निकालने के लिए हमें पहले पेस्ट लगानी पड़ेगी। उसके लिए हमें 350 और 1.5 के बीच रखेंगे। ये जैक निकालेंगे हम। देखिए कितने प्यार से निकलेगा जैक। कोई जोर लगाने की ज़रूरत नहीं। जैक निकालते टाइम बहुत ही प्यार से निकालना है अपने। बहुत ही प्यार से, जोर ज़रा में लगाना है। खुल गया। था जैक लगाने के लिए हम इसमें थोड़ा सा पेस्ट लगाएंगे। पेस्ट लगाने के बाद थोड़ा आयरन से सोल्डरिंग करेंगे आयरन जैक में। जो देखिए इसका जैक निकाला हमने, ये नया वाला है। इसमें सोल्डरिंग करेंगे अभी जैक में। फिर इसको हम लगाएंगे। सोल्डरिंग की पेस्ट लगा रहे हैं ताकि अच्छी से लग जाए। हमने सोल्डरिंग कर ली इसमें। देखिए ये देखिए सोल्डरिंग हो गई है। इसको पेस्ट कर जैक को लगाने जा रहे हैं। थोड़ा सा हीट करके, हल्का हल्का हीट करके, ताकि आराम से लग जाए। अब देखिए यहाँ से दिखाऊँ, यहाँ से आगे से। ये देखिए सारी पिनें सारी अटैच हो गई हैं पीछे से। देखिए बैक साइड पे दिखाइए। अब देखिए पिनें सारी सोल्ड हो गई हैं और आराम से लग गई हैं। अब हम इस मदरबोर्ड को इसमें अटैच करेंगे मोबाइल में। तो बिल्कुल आराम से करना, ज़ोर ज़बरदस्ती मत करना। एक एक कनेक्टर आराम से लगाना। एक नीचे का है, लग गया होम बटन का। और ये फ्रंट कैमरा, ये वाला इसका फ्रंट कैमरा है। और ये इसका डिस्प्ले कनेक्टर, ये हमने लगा दिया है। एक बार हम चेक कर लेते हैं इसको लगा के कि चार्जिंग हो रहा है कि नहीं हो रहा है मोबाइल। ये देखिए ये हम लगा रहे हैं जैक, ये लगा दिया। अब देखते हैं चार्जिंग हो रहा है कि नहीं हो रहा है।
अब ये चार्जिंग शुरू हो गया है। देखिए अभी 0 है, बैटरी 0% है, अब 1 हो गई। इसका मतलब चार्जिंग चल पड़ा है। ये देखिए J2 Pro। अब हम इसको पैक करेंगे मोबाइल को। ये देखिए बड़े आराम से, ऐसे बड़े प्यार से। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, एक एक लोग आराम से चढ़ाना है, जोर लगाने की ज़रूरत नहीं है। पीछे से बैक साइड से जोर लगाना है ऐसे, तब चढ़ेगा ये। अब ये पूरा पैक हो गया अच्छे से। अब यहाँ से रह गया थोड़ा सा, ये तो यहाँ भी हो गया। अब इसमें स्क्रू लगाएंगे हम। देखिए बैटरी लगा के एक बार फिर आपको चेक करा देते हैं चार्जिंग इसकी। ये देखिए, ये देखिए, चार्जिंग कनेक्टर रिप्लेसमेंट, 1% बैटरी। अभी 0 है, आपको दोबारा से दिखाएंगे क्योंकि बैटरी डाउन है अभी, इसको थोड़ा टाइम लगेगा चार्ज होने को। जी से हाँ ऐसे पीछे देखो स्क्रू का, ये देखिए है ना भाई जी ता देखा ना फोन। हाँ जी, हाँ जी देखा है, फोन में देखा है ना। फिर स्टार्ट। इसकी कैप लगाना ना बोल रहे हैं, इसकी कैप ऐसे लगाएं आराम से। ये देखिए, और इसका ढक्कन लगाएं, ये लगा दिया। और इसकी बैटरी का % चार्ज हो गई है अब। कलो